हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मुझे नायकार किछिटा प्रोडक्ट परचेस करतेली तो सेतार विषय में आपण मानको कहमी और सेतिर रिव्यू देमी। तो यहाँ हूँ फास्ट गोटे काजल, यहाँ हूँ ब्लू कलर काजल आउ इतार लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे मिली जिबा और सबुतिर लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे दे देमी। तो ई काजल रेट हूँ 65 आउ ऑनलाइन तो परचेस कले डिस्काउंट रे मिली ही जैसी 1.8 ग्राम रो प्रोडक्ट और इधर सेल्फ लाइफ हूँ 3 ईयर। तो चलो इतना के ट्राए करके देखमा। इतना के आपण एज आईलाइनर भी यूज करि पारबे। तो एंता ब्लू कलर काजल आइटम आउ तो ब्लू कलर काजल और आईलाइनर एवं बेसी ट्रेंड रे चलचे। तो आपण इतना के काजल और आईलाइनर यूज करि पारबे। तो मते ये काजलटा काफ़ी पसंद आसला। तो नेक्स्ट चलो देखमा इनसाइट ब्रांड रो आई शेडो पैलेट आउ एटा लिखा है ऑल आईज ऑन यू आ इने लिखा है 15टा मल्टी सेट अच्छी मैट सैटिन सिमर एंड ग्लिटर आउ तार बैक साइड रे भी लिखा है तार इंग्रेडिएंट्स काना काना अच्छे। तो ये केनता कर यूज करबे इने लिखा है हाउ टू अप्लाई और इथे लिखा है नो पाराबिन नो मिनरल ऑयल नो पेट्रोल केमिकल। तो इथे किसी केमिकल प्रोडक्ट यूज करा नहीं है। तो इतना पैकेजिंग भी मते बहुत पसंद आसला। अच्छा इथे मेंशन अच्छे ये मैट सर्टेन सिमर और ग्लिटर अच्छे बट इथे ग्लिटर तो नाई नो। तो यहाँ तो चीटिंग हो गला ना। इथे तो मेंशन अच्छे ग्लिटर अच्छे बोली बट ये भितर तो ग्लिटर ही नाई नो। इतर एमआरपी हूँ 320 और इतर सेल्फ लाइफ हूँ 3 ईयर और देखुन कितने सुंदर सेड माने अच्छे बट ग्लिटर सेड नहीं नो। तो मत ये टच करवार लगी भी इच्छा नहीं हबार बट मुझे केतेटा सेड देखे दूचे। तो इतर पिगमेंटेशन भी मत बहुत भल लगला। तो यहाँ टिके लाइट मुझे सेटटा देखाली। तो देखुन यहाँ कि आईज उपरे लगाला परे वाओ मस्त देखा जीवा। तो मते तो ये आईशैडोटा बहुत पसंद आसला और इतर सेड माने भी खाली अफसोस गोटे ग्लिटर सेड नाइन नो। ये आईशैडोटा 17 ग्राम रो प्रोडक्ट है। ये आईशैडोटा नो फ्रेगनेंस प्रोडक्ट मतलब इतिरे किसी भी फ्रेगनेंस नाइन नो और अल्कोहल फ्री प्रोडक्ट पाराबिन फ्री प्रोडक्ट। तो डेफिनेटली आपण इता के यूज करि पारबे। तो नेक्स्ट इटा होचे प्लम रो ग्रीन टी रिन्यू क्लैरिटी नाइट जेल और इटा होचे बैलेंस हाइड्रेशन लगी। तो जेल बेस क्रीम और इटा जेल फॉर्म रे आसी और इतार एमआरपी होचे 195 और इटा 15 ml रो प्रोडक्ट और इतार सेल्फ लाइफ होचे 24 मंथ। तो इतार बैक साइड रे आपन को इतार इंग्रेडिएंट्स काना काना अच्छे मिली जिबा और इटा होचे पाराबिन फ्री प्रोडक्ट 100% वेगन। तो इतार किसी भी केमिकल प्रोडक्ट यूज नहीं करा जाए। तो जेल बेस्ड प्रोडक्ट इटा और इटा बहुत ही लाइट वेट है। इतार फ्रेगनेंस बहुत ही लाइट और इटा नॉन स्टिकी और नॉन हैवी प्रोडक्ट है। तो इतना मुई 3 ईयर है कंटिन्यू यूज करी आसचे और इटा मते बहुत ही पसंद। इटा होचे तार बड़ पैक और इटा 50 ml रो प्रोडक्ट और इतार एमआरपी 575। तो इधर पैकेजिंग देखुन छोटा वाला रा पैकेजिंग अलग था बटर वाला पैकेजिंग अलग। तो इधर पैकेजिंग भी मते बहुत पसंद और इन्हें मेंशन अच्छे एटा होचे कॉम्बिनेशन ऑयली एक्ने बॉर्न स्किन लगी। तो यहाँ के यूज कला परे ना बिल्कुल भी ऑयली नहीं लगे। आ जिते बेले आपन सकाल उठबे मॉर्निंग रे फेस वॉश करबे मतलब फेस वॉश रे नहीं नॉर्मल वाटर रे वॉश करबे तो फेस पूरा क्लीन लागसी आउ गोटे ग्लो आसी स्किन रे। तो यहाँ हूँ एंता जेल बेस रे आसी। तो देखी पार्थिबे तो मोर बड़ जार पूरा पूरी सरबार उपरे अच्छे आउ इटा एंता गोटे कान जार रे आसी। तो यहाँ बिल्कुल भी ऑयली नहीं लगे आउ बहुत भल भाव ही स्किन रे ब्लेंड हो जासी।
जेन मांकर स्किन कॉम्बिनेशन स्किन है ऑयली स्किन है तो यहाँ अपन यूज करि पारबे आउ जदि पिंपल्स वगैरह भी होइछे ना तो काफ़ी हद तक एटा रिमूव करबार हेल्प करबा बिल्कुल भी हेवी नहीं लगे एंता लगे ही नहीं जे किसी अपन राति रे लगे छन तो बहुत बढ़िया से स्किन रे मिसी जासी तो ये प्रोडक्ट मोर बहुत ही पसंद और मुझे हाईली रेकमेंड करुचे एटा के यूज करवार लगी जेन मानकर स्किन कॉम्बिनेशन और ऑयली स्किन तो एटा के यूज करबे देन मते कहबे कि रिजल्ट केनता आसला तो यहाँ ट्रावेल फ्रेंडली प्रोडक्ट अपन ट्रावेल कले भी इतके इजिली नहीं पारबे किसी भी प्रॉब्लम नहीं हुए तो नेक्स्ट देखूँ यहाँ हूँ प्लम मिनी ट्रावेल पैक गोटे शैम्पू आ गोटे सीरम हेयर सीरम आटा ये फ्री मिलता मत मुझे परचेस नहीं करी तो यहाँ के ट्राए करमी ट्राए कर सारा पर जदि मत पसंद आसला भल रिजल्ट मिलला तो तार बड़ पैक मुझे परचेस करमी तो यहाँ मत जेहेतु फ्री मिली तो क्यूट क्यूट सा छोट ट्रायल बेसिस रे पैक थिला तो यहाँ हूँ प्लम शैम्पू एंड यहाँ हूँ प्लम सीरम देन यहाँ हूँ प्लम शावर जेल प्लम ब्रांड रो मुई बहुत प्रोडक्ट यूज कर सारी न तार मॉइस्चराइजर जेनता कि देखली प्लम नाइट जेल एटा हूँ शावर जेल तापरे तार टोनर मत सबू किछि बहुत पसंद आसी तो यहाँ हूँ प्लम शावर जेल आउटा हूँ चेरी फ्लेवर तो इतार MRP हूँ 380 टंका इतार सेल्फ लाइफ भी हूँ 24 मंथ इतार क्वांटिटी हूँ 240 ml इथिरे मेंशन अच्छे कि एटा के लूफा संगे ही अपन यूज कले बेस्ट रिजल्ट मिलवा तो एक्चुअली शावर जेल के तो लूफा संगे ही यूज करा जासी 100% वेगन प्रोडक्ट नो पाराबिन तो ये शावर जेलटा भी मत बहुत पसंद आटा चेरी फ्लेवर है तो आपन को फ्रेगनेंस भी चेरी रही आसवा इतार पैकेजिंग देखुन बहुत ही बढ़िया अच्छे ये ऊपर लेखा है केनाडू ओपन हवा और केनाडू स्टॉप केनाडू बंद करि पारबे तो ये शावर जेलटा एंता जेल बेस रे आसी मुझे बाहर करके देखे दौचे तो चेरी फ्लेवर जेहेतु कहली तो इतार कलर भी चेरी कलर बढ़िया अच्छे तो इतार फ्रेगनेंस भी बहुत लाइट है और बिल्कुल भी इरिटेट नहीं लगे आउ साबुन तो बिल्कुल भी यूज करवार कथा नुहे से जेहेतु सेटा स्किन के ड्राई कर देसी तो शावर जेल ही यूज करवार कथा तो यहाँ थिला मोर नायका रु परचेस करथिबा किछि प्रोडक्ट तो वेट पड़मा नेक्स्ट वीडियो रे बाय बाय।